खांसी छोटी बात लगती है, पर जब रात भर सोने ना दे, सांस अटकने लगे और गला जलने लगे तो तकलीफ अब बड़ी हो जाती है। चाहे सूखी खांसी हो या बलगम वाली, बच्चों की हो या बड़ों की, अब हर खांसी का एक ही समाधान है, यूटाग्योका कफ केयर सिरप। इसमें है तुलसी, मुलेठी, वासा जैसे शुद्ध आयुर्वेदिक तत्व जो गले को दें तुरंत आराम और खांसी को जड़ से करें खत्म। ना नींद लाए ना चक्कर दे, सिर्फ नेचुरल राहत, वो भी बिना किसी साइड इफेक्ट के।